السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف، توصیف، کبریائی و بڑائی، جس نے مجھے اور آپ کو اس دنیا میں پیدا کیا، ہمیں مسلمان بنایا اور ہم پر ایک احسان، خصوصی احسان اور فضل یہ کیا کہ ہمارا شمار ان لوگوں میں کیا جو کتاب و سنت پر عمل کرنے والے ہیں اور شرک و بدعات کو چھوڑنے والے ہیں، یہ ان کی پہچان ہے. اس میں اللہ رب العالمین نے میرا اور آپ کا شمار کیا. یہ میرے اور آپ کے لیے اللہ رب العالمین کا خصوصی احسان اور فضل ہے. اس کے بعد لا تعداد درود و سلام ہو تمام انبیاء اکرام پر، خصوصاً میرے اور آپ کے آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہماری یہ جو سیریز چل رہی ہے جو دا وے آف سلفیہ کی جانب سے منعقد کی گئی تھی، اور الحمدللہ ہمارے تقریباً 17 ایپیسوڈز مکمل ہوئے. آج کا یہ ہمارا 18 ایپیسوڈ ہے، جس میں ہم لوگ انشاءاللہ کچھ باتیں اسلام کی ایک عظیم خصوصیت کے تعلق سے کریں گے. چونکہ ہم لوگ قرآن مجید سے متعلق کچھ موضوعات ہم نے دیکھے، اسی طرح کچھ انبیاء اکرام، 5 انبیاء اکرام کا تذکرہ بھی ہم نے دیکھا، اور ساتھ ہی ساتھ مزید جو اہم باتیں تھیں وہ ہم نے دیکھی. آج کا بھی جو ہمارا موضوع ہے بڑا ہی اہم ہے، بڑا عظیم موضوع ہے، اور وہ ہے اسلام کی ایک عظیم خصوصیت. وہ اسلام کا عدل ہے، اسلام کی کا جو ہے انصاف ہے، اور اسلام کی انصاف کی تعلیمات ہے. یاد رکھیے، اسلام کے جو امتیازی خصوصیات ہے، یعنی دین اسلام کے جو امتیازی خصوصیات ہے، اس میں سے ایک خصوصیت اس کا نظام عدل بھی ہے، یعنی نظام انصاف. آپ دیکھیں دیگر جو مذاہب ہیں نا، ان میں کئی نہ کہیں جو ہے چھوٹے بڑے کا، اور اسی طرح سے جو ہے چھوت اچھوت کا، اسی طرح سے جو ہے طبقات کا جو نظام ہے، طبقاتی نظام، یہ بہت برا ہے، جس میں ایک کو بہت بڑا بتا دیا جاتا ہے، دوسرے کو کمتر کر دیا جاتا ہے. ہاں، جس طرح سے آپ دیکھیں گے غیر مسلموں میں جو ہے طبقاتی نظام ہوتے ہیں، اسلام میں ایسا کچھ نہیں ہے. اسلام میں عدل ہے، انصاف ہے. یعنی عدل کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ سب کو برابر کر دیا جائے. جیسے اگر دو بچے، کسی کے دو بیٹے ہیں، اور ایک بیٹا 10 سال کا ہے اور ایک بیٹا 5 سال کا ہے، تو ظاہر سی بات ہے جب دونوں کی عمر میں فرق ہے تو دونوں کی خوراک میں بھی فرق ہوگا. تو ایسا نہیں ہے کہ باپ انصاف کے لیے بیٹے کو، بڑے بیٹے کو جتنا کھانا کھلا رہا ہے چھوٹے بیٹے کو بھی زبردستی اتنا ہی کھلائے. بالکل نہیں ہے، انصاف نہیں ہے، عدل نہیں ہے. عدل کا معنی ہے کہ جس کا جو حق ہے وہ حق اس کو دے دیا جائے، جس کا جو مقام ہے وہ مقام اس کو دے دیا جائے، یا جس کا جو حق ہے وہ حق اس کو دے دیا جائے. یہی عدل ہے، یہی انصاف ہے. اور شریعت نے مجھے اور آپ کو یہی سکھایا ہے کہ ہم ہر ایک کو جو اس کا حق ہے وہ اس کو دے دے. جیسے جہاں پر شریعت نے جس کو جو حق دیا ہے وہ دے دیا جائے. یہی اسلام کا عدل ہے اور یہی انصاف ہے، اور یہ اسلام کی بنیادی خصوصیات میں سے ہیں، امتیازی خصوصیات میں سے ہیں. آئیے چند باتیں اس کے تعلق سے میں اور آپ دیکھ لیتے ہیں. اللہ رب العالمین نے، میں نے ابتدا میں آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ میں آپ کے سامنے ایک آیت کی تلاوت کی جو سورۃ النحل آیت نمبر 90 ہے، سورۃ النحل کی آیت نمبر 90. اللہ رب العالمین نے اس آیت میں فرمایا، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
करून। इस आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तीन चीज़ों का हुक्म दिया है और तीन चीज़ों से मना किया है, यानी तीन काम करने का हुक्म दिया और तीन कामों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मना किया है और रोका है। किन चीज़ों का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया? अल्लाह ताला ने फरमाया इन अल्लाह यामुरु बिल अदल, अल्लाह ताला तुम्हें हुक्म देता है अदल का, इंसाफ का। इसी तरह अल्लाह ताला हुक्म देता है एहसान का, इन अल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान, एहसान करने का अल्लाह ताला हुक्म देता है। एहसान का मायना बड़ा वसी मफहूम है एहसान का, यानी एहसान में नेकी भी दाखिल है हर तरह का। हमने जो वो एपिसोड देखा होगा आपने हमारा, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन किन लोगों से मोहब्बत करता है, अल्लाह ताला किन लोगों से मोहब्बत करता है, वो एपिसोड पिछला आपने हमारा देखा होगा तो आपको पता होगा। उसमें एक एक शख्स वो भी गुजरा था जो एहसान करता है। हाँ, अल्लाह ताला ने फरमाया इन अल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, कि अल्लाह ताला एहसान करने वालों को पसंद करता है। और उसमें एहसान का तफसीली माना मैंने बयान किया था कि एहसान किन किन चीज़ों को एहसान कहा जाता है। और खुलासे के तौर पर मैं मुख्तसरन आपको बता दूँ कि एहसान का एक माना ये है ना कि अदल जो है ना, अदल यानी जिसका जो हक है उसको दे देना, उससे बढ़कर के देना एहसान है। मिसाल के तौर पर समझिए, शरीयत ने कहा कि जो है, यानी आप समझिए कि किसी को आप उसका हक दे रहे हैं। मिसाल के तौर पर किसी ने आपके पास मजदूरी की, अब आपने उसकी सैलरी रखी थी 20,000 रुपये, अब आप उसको देना था, उसको आपको देना था उसको 20,000 रुपये, ये उसका हक था, ये अदल था, इंसाफ था कि आपने जिस पर बात की है, जिस अमाउंट पर आपने बात किया है वो अमाउंट आप उसको दे और उसके काम के मुताबिक दे। अगर आपने उतने का ही काम लिया है तो आप उतना ही दे, मगर अगर ज़्यादा लिया है तो ज़्यादा आपको देना, ये अदल है। लिहाजा अगर आपने किसी को 20,000 रुपये पर काम पर रखा है और आपने काम भी उससे उतना ही लिया है, उतना ही पैसा देना जितना ही काम आपने उससे लिया है, तो ऐसी सूरत में अगर आप उसको 20,000 देते हैं पूरा, तो ये अदल है, ये आपका इंसाफ है, ये कि आप उसको उसका हक दे रहे हैं। लेकिन अगर आप उसको बढ़ा करके दे देते हैं, 22,000 आप दे देते हैं, 23,000, 25,000 आप दे देते हैं, तो ये आप एहसान कर रहे हैं। तो यानी अदल से एक दर्जा बढ़ करके हैं एहसान, यानी ये शरीयत के दायरे में रहते हुए होगा। ऐसा नहीं कि आप शरीयत के दायरे से बाहर निकल करके किसी को भी जो है दूसरे का हक, एक का हक दूसरे को ज़्यादा बढ़ा करके दे दें, नहीं ऐसा नहीं। यानी एहसान का मफहूम ये है कि अदल से आप बढ़ें, अदल से ऊपर जाएं, लेकिन आप शरीयत के दायरे में रहे, शरीयत के दायरे से बाहर आप ना निकले, तो ये एहसान है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया अदल का, इन अल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसानी व ईता ईदुल कुरबा। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रिश्तेदारों से हुस्न सलूक का हुक्म दिया, यानी एक तो अल्लाह ताला ने अदल का हुक्म दिया, दूसरा एहसान का हुक्म दिया, और तीसरा रिश्तेदारों से हुस्न सलूक का। और इसी तरह मना तीन चीज़ों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में किया, वो क्या? इन अल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसानी व ईता ईदुल कुरबा व यनहा अनिल फहशा वल मुनकर वल बग़। कि अल्लाह ताला ने बुरी बातों से, यानी बेहयाई से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मना किया, इसी तरह बुरी बातों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मना किया, मुनकर से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मना किया। हाँ, इन अल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसानी व ईता ईदुल कुरबा व यनहा अनिल फहशाई, बेहयाई से, इसी तरह मुनकर और बुरी बातों से, और इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जुल्म व ज़्यादती से मना किया, वल बगी, जुल्म और जो है ज़्यादती से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है मना किया। तो बेहयाई के कामों से, नाशाइस्ता हरकतों और बातों से, और इसी तरह से जो है जुल्म और ज़्यादती से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मना किया। तो इस आयत में अल्लाह ताला ने तीन चीज़ों का हुक्म दिया, तीन चीज़ों से मना किया, जिनमें से अदल है, एहसान है। और देखिए, अदल की तालीम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर देते हुए हमें यह बताया ना इस आयत में कि अदल हर चीज़ में होना चाहिए, यानी हमारी ज़िंदगी के हर हर गोशे में अदल हो। यानी आप देखें कि अगर मैं आपको ये कहूँ ना कि इस्लाम की बुनियादी तालीमात में से अदल है, और हर चीज़ में इस्लाम ने अदल सिखाया, यानी अगर तौहीद है उसमें भी अदल होना चाहिए, मामलात इबादात है उसमें भी अदल होना चाहिए, मामलात है उसमें भी अदल होना चाहिए, हर चीज़ में अदल होना चाहिए, हुकूकुल्लाह में अदल और हुकूकुल इबाद में भी अदल, यानी अल्लाह के साथ भी इंसाफ किया जाए, अल्लाह के बंदों के साथ भी इंसाफ किया जाए। ये जो आयत है ना, ये हमें बताती है कि हुकूकुल्लाह में भी अदल होना चाहिए, हुकूकुल इबाद में भी अदल होना चाहिए, यानी अल्लाह के साथ भी इंसाफ, बंदों के साथ भी इंसाफ, किसी के साथ भी नाइंसाफी नहीं। अल्लाह के साथ इंसाफ क्या है? अल्लाह के साथ इंसाफ ये है कि हम एक अल्लाह को मानें, एक अल्लाह की इबादत करें, उसके सिवा किसी की इबादत ना करें। चूँकि अल्लाह ताला ने पैदा किया, अल्लाह खिलाने वाला है, अल्लाह पिलाने वाला है, सारी ज़रूरियात को अल्लाह पूरी करने वाला है, लिहाजा इंसाफ ये है, अदल ये है कि अल्लाह ही की इबादत की जाए। चूँकि सारी चीज़ें वो करने वाला है, लिहाजा इबादत के लायक भी वही है, यही अदल है। और इसी के मुकाबले में, अदल के मुकाबले में शरीयत ने बताया है जुल्म को, यानी अगर कोई अदल नहीं करता, इंसाफ नहीं करता है, तो वो जुल्म कर रहा है। मिसाल के तौर पर
आपने जिसको सैलरी पर 20,000 सैलरी पर रखा था, आपने उससे काम तो करवा लिया 20,000 का, लेकिन आप दे रहे हैं उसको बाद में 15,000 16,000 कह रहे हैं, भाई यही ले लो, इतना ही ले लो, इतना ही है मेरे पास, इतने पर ही राजी हो जाओ। अब आप ज़बरदस्ती उसके साथ कर रहे हैं, जबकि आपने उससे काम लिया 20,000 का, आप दे रहे हो उसको जो है 15,000 16,000 18,000 19,000 आप दे रहे हो, 1,000 2,000 कम दे रहे हो। तो ऐसी सूरत में आप जुल्म कर रहे हो उस शख्स पर, जुल्म कर रहे हो, और शरीयत ने इसको जुल्म कहा है। और आप देखें कि सबसे बड़ा जुल्म क्या है, हमने देखा हजरत लुकमान की नसीहत में क्या फरमाया, इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ये शिर्क जो है सबसे बड़ा जुल्म है, शिर्क ये सबसे बड़ा जुल्म है। हजरत लुकमान ने आयत नंबर 13 में ये कहा ना कि या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, कि शिर्क ये जो है सबसे बड़ा जुल्म है। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ अदल ये है, हुकूकुल्लाह में अदल ये है कि हम सिर्फ अल्लाह को इबादत के लायक माने, अल्लाह ही की इबादत करें, अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत ना करें, किसी और को इबादत के लायक ना समझें। ये अदल है, ये इंसाफ है, और इसमें हम किसी से भी ना डरे। यानी देखिए आप सहाबा कराम ने कैसे अदल किया अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ, घर वाले नाराज़ हो, कोई भी नाराज़ हो, उसकी फिक्र नहीं की, अदल अदल ही किया, ज़रा भी उन्होंने उसमें जुल्म नहीं किया। आप हजरत साद बिन अबी वक्कास का आपने वाक़या सुना है ना, सुनत भाई हकी का वाक़या, कि जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया और जो है उनकी वालिदा ने कहा कि जब तक तू इस्लाम नहीं छोड़ेगा मैं ना खाऊंगी ना पीऊँगी, हजरत साद बिन अबी वक्कास कहते हैं हलफत उम्मी ला ताकुल तआमन वला तशरब शराबा, कि वो ना तो खाना खाएगी ना पानी पिएगी एक घुट भी, मेरी वालिदा ने यह कसम खा ली। और दो दिन तीन दिन ऐसे गुजर गए और मेरी वालिदा लागर हो गई, कमज़ोर हो गई, हाँ हत्ता के जो है मैंने उसकी हालत को देख करके मैंने कह दिया कि ये माँ तेरी ये एक जान है, अगर ऐसी 100 जाने भी होती और वो एक एक करके निकल जाती तब भी मैं इस दीन को नहीं छोड़ता, इस मजहब को नहीं छोड़ता। लिहाजा उनकी माँ ने जब ये अज़्म देखा, इरादा देखा तो खा लिया, फ़ाकलत, हजरत साद बिन अबी वक्कास कहते हैं कि उन्होंने खा लिया। ऐसा अदल करना चाहिए। आप हजरत मुसाब बिन उमैर को देखें, आपको पता है बात निकली है तो थोड़ा सा मैं बता करके चलूँ, हजरत मुसाब बिन उमैर रदी अल्लाह तआला अन्हु, आपको पता है कौन से सहाबी और कितने कितने मालदार सहाबी थे। हजरत मुसाब बिन उमैर जब मक्का में थे, जब इस्लाम कबूल नहीं किए थे, बहुत मालदार शख्स थे, उनके वालिदैन बहुत ज़्यादा मालदार थे, सबसे खूबसूरत पोशाक यानी सबसे खूबसूरत कपड़े हजरत साद मुसाब बिन उमैर पहनते थे, ऐसी खुशबू वो लगाते थे। अहले तारीख ने लिखा है कि जब मक्का की गलियों में वो निकलते थे, जिस गली से गुजरते थे ना, जब बाद में लोग वहां से गुजरते तो समझ जाते कि यहां से मुसाब बिन उमैर गुजरे हैं। यानी इतनी खुशबू, इतनी शानदार खुशबू हुआ करती थी उनकी हजरत मुसाब बिन उमैर की। हाँ, और वो जो लिबास पहनते थे ना, वो ऐसे लिबास पहनते थे जो उमरा के लिए खास था, और उन लिबास को वो जो है अपने रूटीन में, डेली रूटीन में रखा करते थे वो ऐसे लिबासों को। सोचिए ऐसे सहाबी, इतने मालदार घर के सहाबी, इतने मालदार शख्स के, जब जो है वो, हत्ता के खुद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तारीफ़ की थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर कहा था कि मुसाब बिन उमैर ये ऐसा शख्स है जो सबसे ज़्यादा हसीन व जमील है, ऐसा शख्स है जिसके कपड़े सबसे अच्छे होते हैं, हाँ बेहतरीन पोशाक ये पहनते हैं, बेहतरीन खुशबू ये लगाते हैं। खुद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर ये बात कही। लिहाजा हजरत मुसाब बिन उमैर जब इन्होंने इस्लाम कबूल किया, इब्तिदा में इनको अपना इस्लाम छुपाना पड़ा। क्यों? सारे घर वाले गैर मुस्लिम थे, घर वाले मालदार थे, हाँ, लिहाजा उन्होंने एक साल तक, तकरीबन अहले इल्म कहते हैं 1.5 साल तक हजरत मुसाब बिन उमैर ने अपना इस्लाम छुपा करके रखा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो आकर के इल्म हासिल करते, सीखते, पढ़ते। लेकिन जब एक मरतबा हजरत उस्मान बिन तलहा रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये अभी उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे हजरत उस्मान बिन तलहा, इन्होंने हजरत मुसाब बिन उमैर को एक मरतबा नमाज़ पढ़ते हुए देख लिया, तो इन्होंने जा कर के जो है उनके घर वालों को बता दिया, उनके वालिदा और वालिद को बता दिया। जब इनके वालिदा को पता चला हजरत मुसाब बिन उमैर की, तो सारी चीज़ें जो आसाइश और आलाइश की थी वो सब छूट गई, हाँ, हत्ता के खुद हजरत मुसाब बिन उमैर को ये हालत हो गई थी कि उनको अभी लिबास वैसे अच्छे लगते थे जर्क बर्क वाले, ना उनको जो है अच्छे खाने पीने में कोई दिलचस्पी थी, बस इस्लाम पे दिल आ गया था, अल्लाह के साथ वो आदल करने के लिए तैयार हो गए थे, अल्लाह के साथ आदल करने पर वो आ गए थे। हाँ, उन्होंने आदल के साथ ये माना था कि अल्लाह ही इबादत के लायक है, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, कोई बरहक माबूद नहीं, ये हजरत मुसाब बिन उमैर ने मान लिया था। लिहाजा ये तौहीद को इकरार करने की वजह से, तौहीद का इकरार करना, अल्लाह के साथ आदल करना, यही उनकी सबसे बड़ी गलती थी, यानी उन लोगों के एतबार से।
वरना ऐसी गलती नहीं थी, वो नऊज़ बिल्ला, ये तो बहुत शानदार काम उन्होंने किया था हज़रत मुसअब बिन उमर ने। लेकिन उनके वालिदैन के नज़दीक यही गलती थी कि ये मुसलमान हो गए, इन्होंने अल्लाह के साथ आदल करने का फ़ैसला किया, अल्लाह के साथ इंसाफ करने का फ़ैसला किया, लिहाजा हज़रत मुसअब बिन उमर को घर वालों ने निकाल दिया। हज़रत मुसअब बिन उमर मक्का से हिजरत करके हबशा गए, और जब हबशा से वापस आए तो जब मक्का आने वाले थे तो उनकी वालिदा को पता चला कि मुसअब मक्का आ रहे हैं, तो उन्होंने मुसअब हज़रत मुसअब बिन उमर को कहला भेजा एक आदमी के ज़रिए से कि मुसअब तुम आ रहे हो मक्का, लेकिन मुझसे मिलने ना आना। हज़रत मुसअब बिन उमर ने कहा मैं प्यारे नबी को छोड़ करके तुमसे मिलने आऊँगा? कहा कि मैं पहले प्यारे नबी के पास जाऊँगा, अल्लाह के नबी से मुलाकात करूँगा, उसके बाद देखूँगा क्या करना है। हज़रत मुसअब बिन उमर ने जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ आदल करने का इरादा किया, जो है इंसाफ करने का इरादा किया हज़रत मुसअब बिन उमर ने, तो उन्होंने किसी की परवाह नहीं की, किसी की परवाह उन्होंने नहीं की। हत्ता कि आपको पता है कि जब हज़रत मुसअब बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत हुई जंगे उहद में, जब मुसलमान जंगे उहद में पहली मर्तबा गालिब आ गए, और जब वो पहाड़ पर जिन लोगों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर कर रखा था वो लोग जब नीचे उतर गए, तो हज़रत खालिद बिन वलीद जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे पहाड़ के पीछे से उन्होंने हमला कर दिया, और मुसलमानों की जो फतह थी वो शिकस्त में बदलने वाली थी। लिहाजा ऐसे वक्त में मुसअब बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े रहे अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह के साथ इंसाफ करने के लिए खड़े रहे उन लोगों के मुकाबले में जो अल्लाह के साथ जुल्म कर रहे थे। ये हुकूकुल्लाह को अदा करने वाले थे, वो लोग जो हुकूकुल्लाह को अदा नहीं कर रहे थे, हाँ हुकूक अल्लाह के साथ इंसाफ नहीं कर रहे थे, आदल नहीं कर रहे थे, उन लोगों के मुकाबले में यानी मुशरिकीन के मुकाबले में ये खड़े थे। और ऐसी सूरत में हज़रत मुसअब बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तीर के ज़ख्म लगने की वजह से, कई एक ज़ख्म लगने की वजह से जो है शहीद हो जाते हैं। और शहीद होने के बाद आपको पता है अहले इल्म बयान करते हैं कि जब हज़रत मुसअब बिन उमर को जब जो है कफन दिया जाने लगा तो एक चादर सिर्फ और सिर्फ हज़रत मुसअब बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास थी। कितनी चादर? एक चादर थी हज़रत मुसअब बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास। हालत ये थी कि जब पैर ढाके जाते तो सर खुल जाता, और जब सर ढाका जाता तो पैर खुल जाते, यानी ऐसी हालत थी हज़रत मुसअब बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। लिहाजा आपके सर को ढाँप दिया गया और पैरों पर घास डाल दी गई। इस्लाम से पहले क्या हालत थी? हाँ कि सबसे बेहतरीन पोशाक, सबसे बेहतरीन कपड़े पहनने वाले, लेकिन अल्लाह के आदल और इंसाफ को कायम करने के लिए उन्होंने किसी चीज़ की परवाह नहीं की अल्लाह के साथ आदल करने के लिए। लिहाजा उनके पैर पर जो है घास वगैरह डाल करके उनको ऐसे ही दफना दिया गया। ये हज़रत मुसअब बिन उमर थे। ऐसे सहाबा इकराम ने अल्लाह के साथ आदल किया, अल्लाह के साथ इंसाफ किया। लिहाजा ये हुकूकुल्लाह में इंसाफ है, और मेरी और आपकी जिम्मेदारी है कि हम खुद भी इंसाफ करें, और वो लोग जो हुकूकुल्लाह में आदल नहीं कर रहे हैं, जो अल्लाह के साथ जुल्म कर रहे हैं, ऐसे लोगों को हम रोकें, समझाएं, उनको बताएं कि असल क्या है, असल इस्लाम क्या है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे ही नहीं सूरतुल हुजरात में कहा इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुक्सितीन, कि अल्लाह ताला इंसाफ करने वालों को पसंद करता है, अल्लाह ताला अदल करने वालों को पसंद करता है, अल्लाह ताला अदल करने वालों से मोहब्बत करता है। और ख़ुद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अंबिया इकराम की जो मिअसत की बात कही, अंबिया इकराम को जो भेजने का मकसद बयान किया, अल्लाह ताला ने फरमाया लक़द अरसलना रुसुलना बिल बय्यिनाति व अनज़लना मअहुमुल किताबा वल मीज़ाना लियक़ूमा अन्नासु बिल क़िस्त। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि हमने पैगंबरों को भेजा, सूरह हदीद आयत नंबर 25, सूरतुल हदीद आयत नंबर 25 में अल्लाह ताला ने कहा लक़द अरसलना रुसुलना बिल बय्यिनात, कि अल्लाह ताला ने बय्यिनात के साथ, दलाइल के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अंबिया इकराम को भेजा, और उनके साथ अल्लाह ताला ने किताब भी नाजिल फरमाई वल मीज़ान, और इसी तरह से मीज़ान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल फरमाया। क्यों? लियक़ूमा अन्नासु बिल क़िस्त, ताकि वो लोगों के दरमियान में अदल करें, इंसाफ करें। उस इंसाफ के पैमाने को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसलिए नाजिल किया ताकि लोग अल्लाह जो है अल्लाह ताकि अंबिया जो है लोगों के दरमियान में इंसाफ करें, अदल कायम करें। लिहाजा ये अदल अल्लाह रब्बुल आलमीन इस्लाम की बुनियादी खसूसियात में से है। लिहाजा हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ भी अदल करना चाहिए, और हुकूकुल इबाद में भी अदल करना चाहिए। अब वो हुकूकुल इबाद में चाहे वो इंसान की अपनी ज़ात हो, चाहे उसके वालिदैन की ज़ात हो, चाहे उनके रिश्तेदारों की ज़ात हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुन निसा आयत नंबर 135 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू كونوا قوامين شهداء كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على انفسكم او الوالدين والاقربين ان يكن غنيا او فقيرا فالله اولى بهما ولا تتبعوا الهوى ان تعدلوا وان تلووا او تعرضوا فان الله كان بما تعملون خبيرا। الله رب العالمين نے فرمایا يا ايها الذين امنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء, کہ اے لوگو تم عدل و انصاف کے ساتھ مضبوطی سے, عدل و انصاف پر جو ہے مضبوطی سے جم جاؤ,
और अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुशनुदी के लिए तुम आदल व इंसाफ करो। अब चाहे वो अपनी ज़ात के साथ हो, चाहे तुम्हारे मुकाबले में तुम आदल करो, अपने वालिदैन के साथ भी, इसी तरह से अपने रिश्तेदारों के साथ भी। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इन यकुन गनियन औ फ़कीरन फल्लाहु औला बिहिमा, कि अगर अमीर भी हो फ़कीर भी हो तो उसका ताल्लुक अल्लाह रब्बुल आलमीन से ज़्यादा है, अल्लाह ताला जानने वाला है कि अमीर भी हो तो गरीब भी हो। ऐसा ना हो कि तुम अमीर की अमीरी देख करके उसके साथ जो है उसके हक में फ़ैसला दे दो, जबकि गरीब के हक में दे दिया जाना चाहिए था। या ऐसा ना हो कि तुम गरीब पर तरस खा करके उसके हक में ज़बरदस्ती फ़ैसला कर दो और दूसरे पर जुल्म कर दो, अदल ना करो। ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर अमीर भी है या गरीब भी है तो उसका ताल्लुक अल्लाह रब्बुल आलमीन से ज़्यादा बेहतर है, अल्लाह ताला से ज़्यादा मजबूत है, अल्लाह जानता है वो अमीर है या गरीब है। और आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, फला तत्तबिउल हवा अन तअदिलु व इन तलवु औ तुअदिलु फ इन अल्लाह काना बिमा तअमलूना खबीरा। अल्लाह तआला ने फरमाया कि अगर तुम कजरवी इख्तियार करते हो और अपनी ख्वाहिशात नफ्स पर अमल करते हुए इंसाफ नहीं करते हो, आदल नहीं करते हो, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि तुम एराज करते हो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है जो तुम कुछ कर रहे हो। यानी अल्लाह तआला ने इस आयत में मुझे और आपको, हम तमाम को इस बात की तालीम दी है कि इंसाफ हर मामले में होना चाहिए। चाहे आप अपने ताल्लुक से हो, अगर आपके वालिदैन गलत है तो आप कहो मेरे वालिदैन गलत है, यह हक पर नहीं है, यह आदल नहीं है, यह इंसाफ नहीं है। अगर आपके रिश्तेदार है तब भी आप खड़े रहो, कहो कि यह आदल नहीं है, यह नाइंसाफी है, यह जुल्म है, यह तुम्हारा काम है कहना। ऐसा ना हो कि मेरे रिश्तेदार है जो चाहे करें मैं मान लूंगा, चाहे वो इंसाफ हो ना हो, नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर वो आदल नहीं करते हैं तो आपकी जिम्मेदारी बनती है, आप कहें यह आदल नहीं है, यह इंसाफ नहीं है, यह गलत बात है, यह आपकी जिम्मेदारी है। और शरीयत ने इसी की तालीम दी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आदल के पैकर थे। आप आपकी ज़िंदगी देख लीजिए, आपकी ज़िंदगी उठा करके पढ़ लीजिए, आपको पता चल जाएगा। जंगे बदर का वाक़ आपको याद है, मैं आपको सुनाता हूँ। सो सही बुखारी की रिवायत है, हदीस नंबर 2537, सही बुखारी 2537। हाँ, जंगे बदर का मौका है। जंगे बदर में मुसलमानों को फतह हासिल हो जाती है, बहुत सारे कैदी मुसलमानों के हिस्से में आते हैं, बहुत सारे कैदी। हाँ, जंगे बदर के कैदी, पता है ना आपको जंगे बदर के कैदी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम से मशवरा करते हैं कि इन कैदियों का क्या किया जाए, जो मुशरिकीन के कैदी हमारे हाथ लगे हैं इनके साथ क्या मामला किया जाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हर कोई सहाबी अपना अपना मशवरा देता है, हज़रत उमर क्या मशवरा देते हैं, कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जिसका रिश्तेदार है उसको बोलो उसे कत्ल कर दे। क्या कहते हैं कि जो जिसका रिश्तेदार है उसे अपने रिश्तेदार को कत्ल करें, वो इस बात का हुक्म दो। हज़रत अबू बकर कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको फ़िदिया लेकर के छोड़ देना चाहिए। लिहाजा मशवरे में ये बात तय होती है कि फ़िदिया लेकर के छोड़ दिया जाए। अब आपको पता है उन कैदियों में एक कैदी थे जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। कौन? हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अभी मुसलमान नहीं हुए थे, अभी इस्लाम नहीं कबूल किया था। जंगे बद्र में जो कैदी हाथ लगे थे, उन कैदियों में अल्लाह के नबी के चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा को जब सहाबा इकराम ने देखा तो आके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आर्ज़ करने लगे, इज़न लना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें इजाज़त दे दीजिए। किस बात की? फल न तो रुक लिबन उख्तिना अब्बास फ़िदाहू। कहते हैं कि सहाबा इकराम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आर्ज़ किया कि ऐ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इजाज़त दें कि आपके चचा अब्बास को छोड़ दिया जाए बगैर फ़िदिया लिए के। क्या कह रहे हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इजाज़त दें। फ़िदिया, असल में जो फ़िदिया मुकर्रर किया गया था ना दीगर रिवायतों के मुताबिक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबा इकराम ने यह फ़ैसला किया था कि जो सहाबा यानी मुशरिकीन में से जो लोग, यानी सब के लिए 4000 दिरहम फिक्स था, 4000 दिरहम सबको जो है फ़िदिया देना है, लेकिन जो मालदार थे उनके लिए ज़्यादा फ़िदिया रखा गया था। यानी जो मालदार है वो 4000 दिरहम से ज़्यादा देंगे, लेकिन जो आम लोग हैं वो 4000 दिरहम फ़िदिया देंगे, ये बात तय हुई थी। अब सहाबा इकराम ने जब हज़रत अब्बास को देखा तो प्यारे नबी से मुतालबा किया और आपसे गुजारिश की, रिक्वेस्ट की कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके चचा अब्बास है, हम चाहते हैं कि इनको बिना फ़िदिया लिए के माफ़ कर दिया जाए, इनको बिना फ़िदिया लिए के छोड़ दिया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पता है क्या कहा? इसीलिए अल्लाह ताला ने ऐसे ही नहीं कहा कि इंसान के किरदार में भी इंसाफ आदल होना चाहिए, इसके गुफ्तार में आदल होना चाहिए, इंसान की ज़बान पर आदल होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ला तदउना मिनहु दिरहमा, ला तदउना मिनहु दिरहमा, सुन लो अब्बास से एक दिरहम भी कम नहीं लिया जाएगा, पूरा का पूरा माल लिया जाएगा अब्बास से, चूँकि वो मालदार है उनसे ज़्यादा लिया जाएगा, 4000 दिरहम पर इक्तफा नहीं किया जाएगा बल्कि ज़्यादा ही लिया जाएगा। ये आदल है, ये इंसाफ है, रिश्तेदारी क्यों ना हो, चचा ही क्यों ना हो, अगर वो नाइंसाफ़ी गलत पर है तो गलत पर है,
अदल होगा सबके साथ होगा, इंसाफ होगा सबके साथ होगा, यही शरीयत ने सिखाया है, यही शरीयत ने तालीम दी है। लिहाजा अज़ीज़ भाइयों, मेरी माओ बहनों, शरीयत की एक इम्तियाजी खसूसियत है अदल, इंसाफ शरीयत इस्लामिया की एक अज़ीम खसूसियत है। सूरतुश्शूरा में अल्लाह रब्बुल आलमीन, सूरतुश्शूरा आयत नंबर 15 आयत नंबर 15 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, व उमिरतु लिअअदिला बैनकुम, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं तुम्हारे साथ इंसाफ करता रहूँ, मैं तुम में इंसाफ करता रहूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का हुक्म दिया गया कि मैं जो है तुम में इंसाफ करता रहूँ। इसीलिए आप देखेंगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन मालदारों ने बारहा, यानी मक्का के जो मुशरिकीन थे, मालदार थे, सरदार थे, उन लोगों ने बारहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा किया कि आप अपने यहाँ से गरीबों को हटा दें, गरीबों को दुत्कार दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक वो भी महबूब है, हाँ, अल्लाह के नज़दीक वो भी महबूब है। लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपनी ज़िंदगी में अदल किया। इसीलिए लोग आपको आपके नबूवत के ऐलान से पहले आपको अस्सादिक अलमीन के नाम से पुकारा करते थे, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी किसी का हक नहीं मारा, अमानतदारी में कभी भी अल्लाह के नबी ने खयानत नहीं की, हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अदल का दामन नहीं छोड़ा। आपकी ज़िंदगी में बेशुमार मिसालें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आपको मिल जाएगी। आप देखिए, हमारे यहाँ लोग जिन चीज़ों पर एतराज़ करते हैं इंसाफ के मामले में, वो किन एक मीरास का मामला आता है, जब मीरास का मामला आता है तो लोग कहते हैं भाई ये इंसाफ नहीं कर रहा है इस्लाम, हाँ, इस्लाम ने इंसाफ नहीं किया। क्यों? अल्लाह ताला ने जो है मीरास के ताल्लुक से सूरतुन निसा आयत नंबर 4 सूरतुन निसा आयत नंबर 4 में अल्लाह ताला ने फरमाया, यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हें वसीयत करता है इस बात की कि जो मीरास तकसीम होगी उसका तरीका क्या होगा कि औरत को जितना मिल रहा है मर्द को उसका डबल मिलेगा, यानी औरत को एक हिस्सा मिलेगा तो मर्द को दो हिस्सा मिलेगा, औरत को अगर 5 रुपये मिल रहे तो मर्द को 10 रुपये मिलेंगे। यानी एक शख्स है जिसका जो है एक बेटा और एक बेटी है, तो ऐसी सूरत में अगर बेटी को 5 रुपये जा रहे हैं उस शख्स की विरासत में से, तो बेटे को 10 रुपये जाएंगे। यानी औरत को सिंगल तो औरत को जितना मिलेगा मर्द को उसका डबल मिलेगा। अब लोग एतराज़ करने लगते हैं, भाई ये आदल नहीं है कि बराबर होना चाहिए दोनों को ना, औरत को 5 मिल रहा है तो मर्द को भी 5 मिलना चाहिए, मर्द को 5 मिल रहा है तो औरत को भी 5 मिलना चाहिए, दोनों के दरमियान में आदल होना चाहिए और जो है बराबरी होनी चाहिए, ये लोग बताने की कोशिश करते हैं। अज़ीज़ भाइयों, मेरी माओ बहनों, याद रखो, आदल ये नहीं है कि बराबर दे दिया जाए। जैसे मैंने आपको इब्तिदा में बताया कि एक बच्चा किसी का 15 साल का है, एक बच्चा 5 साल का है, अब आप कहेंगे दोनों को बराबर खाना खिलाओ तो ऐसा हो सकता है ये आदल होगा? नहीं, इसको जितनी ज़रूरत है उतना देना ये आदल है, इसको जितनी ज़रूरत है उतना देना आदल है। अब आप मुझे बताएं, औरत को एक हिस्सा देना ये किस एतबार से नाइंसाफ़ी हुई? औरत जब छोटी होती है, नाबालिग होती है, तो उसका ख़र्चा उसके बाप पर वाजिब होता है, उसके बाप पर फ़र्ज़ होता है कि उसके वालिद उसके खर्चे को अदा करें। जब उस औरत का निकाह हो जाता है तो वो ज़िम्मेदारी उसके शौहर पर आ जाती है कि उसकी सारी ज़रूरियात को पूरा करे शौहर, उसकी जो सारी ज़रूरियात है उस औरत की वो पूरा करे, उसका शौहर के ऊपर ज़िम्मेदारी हो जाती है। अगर औरत जो है बेवा हो जाती है, अगर औरत बेवा हो जाती है, वालिद ना हो, तो उसकी ज़िम्मेदारी उसके भाई पर आ जाती है कि भाई उसकी पूरी जरूरियात को पूरा करे, उसके ऊपर वाजिब और फर्ज हो जाता है। औरत जब बूढ़ी हो जाती है तो उसकी औलाद पर उसकी जिम्मेदारी आ जाती है। यानी जिंदगी के किसी भी शोबे में औरत पर जिम्मेदारी डाली नहीं गई है, माल की जिम्मेदारी कि औरत ला करके कमाए खिलाए बच्चों को, बिल्कुल नहीं। जिंदगी के किसी भी शोबे में औरत पर जिम्मेदारी नहीं है खिलाने पिलाने की। जब वो बच्ची होगी, नाबालिग होगी, जब तक निकाह ना हो बाप की जिम्मेदारी है, निकाह के बाद शोहर की जिम्मेदारी है। अगर वो बेवा हो जाती है और भाई अगर हो उसका, बाप ना हो या बाप हो और भाई हो, तो जो भी होगा उसकी जिम्मेदार होगी, वो उसको खिलाएगा। यानी अगर बाप नहीं है तो भाई की जिम्मेदारी होगी कि भाई उसको खिलाए पिलाए, उसकी उसके ऊपर वाजिब होगा। इसी तरह से अगर वो बूढ़ी हो जाती है तो उसकी औलाद पर वाजिब हो जाता है कि वो उसकी जरूरियात को पूरा करे, उसको खिलाए पिलाए। औरत कहाँ है? औरत के ऊपर कहाँ माल की जिम्मेदारी है? लिहाजा इंसाफ ये है, अदल ये है कि हमेशा मर्द को माल का जिम्मेदार बनाया गया, मर्द के ऊपर वाजिब किया गया कि वो खिलाए पिलाए। तो अदल और इंसाफ ये है कि मर्द को ज्यादा दिया जाए, औरत को कम दिया जाए, क्योंकि उसके ऊपर जिम्मेदारी नहीं है। लिहाजा इंसाफ ये है, अदल ये है कि औरत को कम दिया जाए, मर्द को ज्यादा दिया जाए। और यही अदल शरीयत इस्लामिया ने सिखाया है, यही इंसाफ। ये तो मैंने एक मिसाल दिया, ऐसी ढेरों मिसालें हैं आपको मिलेगी, हाँ, ऐसे ढेरों वजूहात मिलेंगे ये जिससे यह साबित होगा कि यही अदल है, यही इंसाफ है कि मर्द को औरत का डबल दिया जाए। लिहाजा ये जो लोग एतराज़ करते हैं ना, इनका मकसद ये नहीं होता कि औरतों को उनका हक दिलाया जाए, नहीं, बल्कि उनका मकसद ये होता है कि औरतों को भड़का करके उनको रोड पर ला करके खड़ा किया जाए, हाँ, उनसे उनको जो है रोडों पर लाया जाए, उनको बाहर निकाला जाए औरत को, और उनका गलत
फ़ायदा उठाया जाए, यही इन लोगों का मकसद होता है। तो अज़ीज़ भाइयों, मेरी माओ बहनों, मुझे और आपको ये याद रखना चाहिए कि शरीयत इस्लामिया ने हर हर चीज़ में हमें आदल सिखाया है, हत्ता कि अगर औलाद भी हो उनके साथ भी आदल करना है, बच्चों में भी आदल करना है, उनमें भी आप नाइंसाफ़ी नहीं कर सकते। आप वो हदीस देखिए, हज़रत नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो रिवायत है सही बुखारी हदीस नंबर 2587, सही बुखारी 2587, हज़रत नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हदीस है, कहते हैं कि मेरे वालिद बशीर ने मुझे एक तोहफ़ा देने का इरादा किया, मुझे एक तोहफ़ा देने का इरादा किया। मेरी वालिदा जो थी, जिनका नाम उमरा बिन रवाहा था, उन्होंने मेरे वालिद से कहा कि मैं उस वक्त तक इस तोहफ़े को कबूल नहीं करूँगी अपने बेटे के लिए जब तक कि आप इस तोहफ़े पर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह ना बना ले, यानी मैं इस तोहफ़े को उस वक्त कबूल करूँगी जब आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह बना लेंगे इस तोहफ़े पर। लिहाजा हज़रत नुमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे वालिद बशीर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए, अल्लाह के नबी से कहा कि अल्लाह के नबी सल्लम, मैं अपने एक बेटे नुमान को जो उमरा बिन रवाहा से है, मैं उसको एक तोहफा देना चाहता हूं, और उसकी वालिदा ने यह शर्त रखी है कि आप उस पर गवाह बने। अल्लाह के नबी सल्लम ने हजरत नुमान बिन बशीर रजी अल्लाह हजरत बशीर रजी अल्लाह तआला से अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया कि आतैता साइरा वलदिका मिस्ल हाज़ा, अल्लाह के नबी ने उनसे पूछा कि क्या तुमने अपने सारे बच्चों को इसी के मिसल अता किया है, यानी जो तुम अपने बेटे नुमान को जो तोहफ़ा तुम देना चाह रहे हो, जो दे रहे हो तोहफ़ा, क्या वही तोहफ़ा तुमने अपने सारे बच्चों को दिया है? उन्होंने फरमाया अल्लाह अल्लाह के नबी सल्लम, नहीं, मैंने अपने सारे बच्चों को वो तोहफ़ा नहीं दिया, मैं खुसूसन नुमान को देना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया फत्तकुल्लाह वअदिलू बैना औलादिकुम, कि तुम अल्लाह से डरो और अपने बच्चों के दरमियान में इंसाफ करो, आदिल करो, अपने बच्चों के दरमियान में इंसाफ करो। इसका मतलब ये है कि अगर बाप अपने किसी एक बच्चे को अगर कोई तोहफ़ा देना चाहता है और उसके दूसरे भी बच्चे हैं, तो उसके लिए वाजिब है, ज़रूरी है कि वो तोहफ़ा उन तमाम दूसरे बच्चों को भी दे, वो उन दूसरे बच्चों को भी तोहफ़ा दे, यानी वो चीज़ें जो जायद होती है, जो तोहफ़ा होता है। हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फत्तकुल्लाह वअदिलू बैना औलादिकुम, अल्लाह से डरो और अपने बच्चों के दरमियान में इंसाफ करो। हज़रत नुमान कहते हैं कि जब मेरे वालिद ने यह बात सुनी तो उन्होंने फरद अतियतहु, और उन्होंने जो है अतिया जो है रद्द कर दिया, हाँ उन्होंने वापस ले लिया अतिया, उनके वालिद ने नहीं दिया फिर वो तोहफ़ा। लिहाजा अदब ये है, आदल ये है, इंसाफ ये है। एक होता है, देखिए, एक होता है जो वाजिबी नफ़ा है, मिसाल के तौर पर आपके चार बच्चे हैं, एक बच्चा बीमार पड़ गया, अल्लाह ना करे एक बच्चा बीमार पड़ गया, अब उसके बीमारी के खर्च में आपको जो है 50,000 एक लाख रुपए का खर्चा हो गया। अब ज़रूरी नहीं है कि आप ये तीन बच्चों पर भी एक लाख रुपए ज़बरदस्ती खर्च करें या 50,000 उन पर खर्च करें। क्यों? क्योंकि ये जो है बुनियादी नफ़े में है, और जिसको जितने नफ़े की ज़रूरत है आपको उसको उतना नफ़ा देना है, हाँ उसको उतना नफ़ा देना है। लिहाजा ये इसमें नहीं ज़्यादती आपको बराबरी करनी, बराबरी आपको उस वक्त करनी है जब आप बुनियादी नफ़े से मज़ीद दे, ज़्यादा दे, कोई तोहफ़ा दे, कोई जो है आप गिफ्ट दे अपने बच्चों को। तो वालिद के लिए, बाप के लिए या माँ के लिए ज़रूरी है कि जब वो अपने एक बच्चे को कोई गिफ्ट दे रहे हैं तो वैसे ही गिफ्ट वो अपने सारे बच्चों को दे, वो अपने दूसरे बच्चों को भी दे। यही आदल और यही इंसाफ है, और शरीयत ने इसी का हुक्म दिया है। बिल्कुल बच्चों के दरमियान में भी नाइंसाफ़ी इंसान नहीं कर सकता। इसी तरह बीवियों के दरमियान में आदल करना, अगर किसी की एक से ज़ायद बीवी है तो उसके उनके दरमियान भी आदल करना ये उसकी ज़िम्मेदारी है। और याद रखिए, ये शरीयत का हुक्म है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुन निसा आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला ने फरमाया वइन खिफ्तुम अल्ला तुक्सितु फिल यतामा फनकिहु मा ताब लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा फइन खिफ्तुम अल्ला तअदिलु फवाहिदा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि तुम दो दो निकाह करो, तीन तीन निकाह करो, चार चार निकाह करो, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया फइन खिफ्तुम अल्ला तअदिलु, अगर तुम इस बात से डरते हो कि तुम इन लोगों के दरमियान में अदल नहीं कर पाओगे, तो अल्लाह ताला ने फरमाया फवाहिदा, तो एक ही निकाह करो। इजाज़त है आपको, दो करो, तीन करो, चार करो, शरीयत आपको इजाज़त दे रही है, आपके लिए बिल्कुल जायज़ है, आप कर सकते हो निकाह, लेकिन बुनियाद किस चीज़ पर है? आदल पर बुनियाद है। यानी उसी वक्त निकाह करो जब तुम आदल कर सकते हो एक से ज़्यादा बीवी में। लेकिन अगर तुम्हारे अंदर इतनी इस्तेआत नहीं है कि तुम आदल कर पाओ, अगर तुम्हारे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि तुम आदल कर पाओ, तो ऐसी सूरत में तुम्हारे लिए जायज़ नहीं है कि आपसे एक से ज़्यादा निकाह करो, आप एक ही करो बस। आज देखिए, लोगों को ये बराबर याद होता है, मर्दों को ये बराबर याद होता है कि अल्लाह ने दो तीन चार करने की इजाज़त दी है, ये याद रहता है, लेकिन उनको आदल याद नहीं होता।
उनको बीवियों के दरमियान में इंसाफ याद नहीं होता, उनको ये नहीं पता होता है कि अल्लाह ताला ने आदल करने का हुक्म दिया है, क्योंकि वो उसको जानना ही नहीं चाहते। वो सिर्फ इतना अपने मतलब की बात जानना चाहते हैं कि अल्लाह ताला ने दो तीन चार करने की इजाज़त दी है। दी तो है अल्लाह ताला ने, लेकिन उसकी बुनियाद रखी है आदल पर। अगर आप आदल कर सकते हो तो करो, वरना आप एक ही करो। और आज देखो कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने तीन तीन चार चार शादियां कर रखी है, एक बीवी को उसके मायके, दूसरी बीवी को भी उसके मायके छोड़ दिया है, ना खर्चा पानी जा रहा है ना कुछ जा रहा है, बस जिसके साथ रह रहे हैं उसी को देख रहे हैं, कभी दिल को कहा तो चले गए मुलाकात करने। बिल्कुल नहीं, ये नाइंसाफ़ी है, ये आदल नहीं है। वो औरतें रो रही है, बिलबिला रही है, बहुत अफसोस की बात है ऐसे मर्दों पर। हाँ, अगर आपको करना है, बिल्कुल शरीयत ने इजाज़त दी है, कोई आप पर जो है हर्फ नहीं उठा सकता अगर आप कर रहे हैं तो, कोई आपको बुरा भला नहीं बोल सकता, कोई आपके ऊपर उंगली नहीं उठा सकता, कोई आपको बुरा नहीं कह सकता अगर आप कर रहे हो तो, लेकिन आदल की बुनियाद पर करो। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि फइन खिफ्तुम अल्ला तअदिलू फवाहिदा, अगर तुम आदल नहीं कर सकते, इंसाफ नहीं कर सकते तो फिर एक करो, वरना अदल करना ये आप लोगों के लिए ज़रूरी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यतीमों के साथ भी अदल का हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने जो है सूरतुल अनआम आयत नंबर 152, सूरतुल अनआम आयत नंबर 152 में अल्लाह ताला ने फरमाया वला तक़रबू माल यतीम इल्ला बिल्लती अहसन, कि तुम यतीम के माल के करीब भी ना जाओ मगर अहसन तरीके से, मगर अच्छी नीयत से। यानी जब तुम उसके माल के करीब जा रहे हो तो तुम्हारी ये नीयत ना हो कि उसका माल हड़प कर जाऊंगा यतीम का, नहीं, बल्कि तुम्हारी नीयत हो कि अच्छी नीयत हो, तुम्हारी बेहतर नीयत हो, अच्छी नीयत से उसके माल के करीब जाओ। आगे फरमाया हत्ता यबलुगा शुद्दा, यहाँ तक कि वो यानी सिन्ने रुश्द को पहुँच जाए, बलागत की यानी बुलूगत की उम्र को पहुँच जाए, वो सिन्ने रुश्द को पहुँच जाए, वहाँ तक जो है तुम्हारी उसके माल की हिफाजत तुम्हारे ज़िम्मे है कि तुम उसके माल के करीब अच्छी नीयत से जाओ। और आगे फरमाया वाऊफ कैला वल मीज़ाना बिलकिस्त, और नाप तोल बराबर आदिल के साथ करो, यानी नाप तोल में कमी ना करो। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के तस्करे में अगर आपने हमारी वो सीरीज़ देखी होगी क़िससुल अंबिया की, अगर आपने नहीं देखी है तो द वे ऑफ सलफ़िया की टीम से आप कॉन्टेक्ट करके हमारी क़िससुल अंबिया की सीरीज़ देख सकते हैं। उसमें हमने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का जो तस्करा किया था, आपकी ज़िंदगी का जो तस्करा किया, उसमें हमने बताया कि हज़रत शुएब की कौम की तबाही की बुनियादी वजह ये थी कि वो जो है नाप तोल में कमी करते थे, आदल नहीं करते थे नाप तोल में, ख़रीदो फरोख्त में वो आदल नहीं करते थे, इंसाफ नहीं करते थे। लिहाजा अल्लाह ताला ने उनकी इस इतनी बड़ी गलती की वजह से, ये इतनी बड़ी गलती की कि अल्लाह ताला ने चार अलग अलग तरह के अज़ाबों से उनको हलाक किया। क्यों? क्योंकि वो नाप तोल में कमी करते थे। लिहाजा अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि जब नाप तोल करो तो पूरा पूरा नाप तोल करके दो। और आगे फरमाया ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला किसी पर भी उसकी ताकत से बोझ, ज़्यादा बोझ नहीं डालता। और आगे फरमाया व इज़ क़ुल्तुम फ़अदिलू, कि जब बात करो तो इंसाफ की बात करो, तुम्हारी किरदार में इंसाफ होना चाहिए, तुम्हारे गुफ्तार में इंसाफ होना चाहिए, तुम्हारे कौल में इंसाफ होना चाहिए। जब आप बात करो तो इंसाफ की बात करो, हक की बात करो, सच की बात करो, चाहे वो तुम्हारे रिश्तेदार के ख़िलाफ़ क्यों ना हो, चाहे तुम्हारे वो अपने वालिदैन के ख़िलाफ़ क्यों ना हो, चाहे वो तुम्हारी अपनी खुद ज़ात के ख़िलाफ़ क्यों ना हो। लिहाजा तुम जब बात करो तो इंसाफ की बात करो। वइज़ा क़ुल्तुम फ़अदिलू, अल्लाह ताला ने कहा जब बात करो तो इंसाफ की बात करो। वबिअहदिल्लाहि औफू ज़ालिकुम वसौकुम बिही लअल्लकुम तज़क्करून, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किया हुआ अहद को पूरा करो, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है ताकि तुम याद रखो। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़ेह तौर पर कह दिया कि जब बात करो तो इंसाफ के साथ बात करो, तुम्हारे कौल में भी अदल होना चाहिए। हमारे यहाँ जब दो भाइयों की लड़ाइयाँ होती है ना, तो लोग देखते हैं कि जो मेरा ज़्यादा करीब है उसके हक में मैं फैसला करूं, या उसको उसकी तरफदारी मैं करूं, उसका साइड मैं लूं। याद रखिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में मेरे और आपके लिए यह बात वाज़े कर दी है कि हमें हमेशा हक का साथ देना है, आदल का साथ देना है। अल्लाह ताला ने सूरतुल हुजरात आयत नंबर 9-10, सूरतुल हुजरात आयत नंबर 9-10 में अल्लाह ताला 9 और 10 में अल्लाह ताला ने फरमाया व इन ताइफतानि मिनल मुमिनीना इक्ततलु फअस्लिहू बैनहुमा फइन बगत इहदाहुमा अलल उखरा फक़ातिलु अल्लती तबगी हत्ता तफीअ इला अम्रिल्लाह फइन फाअत फअस्लिहू बैनहुमा बिल अदल व अक़सितु इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जब दो गिरोह, दो लोग मुसलमानों के, जब दो गिरोह आपस में टकरा जाए, अपोजिट आ जाए, एक दूसरे के मुखालिफत में आ जाए, तो दोनों के दरमियान में इस्लाह करवाओ। अल्लाह ताला ने फरमाया फअस्लिहू बैनहुमा, के दोनों के दरमियान में सुलह करवाओ।
फ़ाइम बगत, यानी दो भाई जब लड़ रहे हों तो हमें चाहिए कि हम सुलह करवाएं। और आगे अल्लाह ने फरमाया फ़ाइम बगत इहदा हुमा अला अलुखरा, अगर एक सुलह करने के लिए तैयार नहीं है तो आप तमाम की जिम्मेदारी है कि उसे मजबूर करे सुलह करने पर, उसे जो है मजबूर करे कि वो सुलह कर ले अपने भाई के साथ। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब वो सुलह कर लें आपस में एक दूसरे के साथ, फ़ाइन फ़ात फ़असलिहु बैनहुमा बिलअदल, अगर वो सुलह करने पर दोनों राज़ी हो जाए तो अल्लाह ताला ने फरमाया फ़असलिहु बैनहुमा बिलअदल, तो उनके दरमियान में इंसाफ के साथ सुलह करो, अदल के साथ सुलह करो। ऐसा ना हो कि किसी एक पर ज़्यादती हो जाए, किसी एक पर तुम ज़्यादती कर बैठो, नहीं, बल्कि दोनों के दरमियान में अदल के साथ सुलह करो। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सिदीन, और अल्लाह रब्बुल आलमीन सुलह करने वालों को पसंद करता है। इसी तरह आगे अल्लाह ने फरमाया इन्नमल मुमिनूना इख्वा, के मुसलमान आपस में भाई भाई है, फअस्लिहु बैन अख्वैकुम, तो अपने दोनों भाइयों के दरमियान में सुलह करवाओ, वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुरहमून, अल्लाह से डरो ताकि तुम पर रहम किया जाए। लिहाजा अजीज़ भाइयों, मेरी माओ बहनों, हमें अदल करना है, इंसाफ करना है, हर कोई इंसाफ करें। देखिए बच्चे जब हो तो मैंने जैसे कि बताया उनके दरमियान भी इंसाफ होना चाहिए। एक बात यहाँ पर यह समझ लेना कि जहाँ मैंने बच्चों और बीवियों का जिक्र किया कि बच्चों के दरमियान में इंसाफ होना चाहिए, बीवियों के दरमियान में अदल होना चाहिए, तो यहाँ पर मेरी मुराद ये नहीं है कि आपकी मोहब्बत में भी अदल हो। मिसाल के तौर पर इंसान जो है, अगर किसी इंसान के चार बच्चे हो तो ये हो सकता है, मुमकिन है और बहुत टाइम होता भी है कि बाप को किसी एक बच्चे से ज़्यादा मोहब्बत होती है, या माँ है अगर उसके चार बच्चे हैं तो वो मां को किसी एक बच्चे से ज्यादा मोहब्बत होती है, या एक शख्स है जिसकी तीन बीवियां हैं तो होता है कि एक बीवी से उसको ज्यादा मोहब्बत हो। ये जो दिली मोहब्बत है ना, इस पर अल्लाह के यहां पकड़ नहीं है, इसमें अदल आप कर ही नहीं सकते क्योंकि ये आपके इख्तियार में है ही नहीं। दिली मोहब्बत, दिली रुझान, ये आपके इख्तियार में नहीं है, तो इस पर आपकी पकड़ नहीं होगी कि किसी एक से ज्यादा मोहब्बत हो जाए तो। लेकिन याद रखिए, उस मोहब्बत का इजहार ऐसे ना हो कि जो दूसरे बच्चे हैं वो समझने लगे और वो हसद करने लगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। बल्कि आप दिल से मोहब्बत एक से ज्यादा करें चलेगा, लेकिन जाहिर आपको ऐसे नहीं करना चाहिए, वरना बच्चों के दरमियान में जो है बच्चे जो है हसद का शिकार हो जाते हैं, जैसे हमने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से में देखा। लिहाजा ये दिली मोहब्बत, ये जो दिली रुझान होता है ना, इस पर अल्लाह के यहां पकड़ नहीं है। लेकिन जो आम दूसरी दीगर चीजें हैं जिसमें आदल करने की आपके अंदर ताकत है, उस पर आपकी पकड़ होगी। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहां हमें हुक्म दिया है आदल का, तो वहां पर इस बात का जिक्र कर दिया कि जो जिसके मातहत है वो उसके साथ आदल करें। मिसाल के तौर पर बाप है तो वो घर में जो लोग उसके साथ हैं, चाहे उसकी बीवियां हो चाहे उसके बच्चे हों, उन तमाम लोगों के दरमियान में आदल करें। अगर कोई जिम्मेदार है किसी इलाके का, जो है कोई जिम्मेदार है और कॉरपोरेटर है या कोई भी इलाके का जो है जिम्मेदार है, तो वह अपने मातहतों के साथ जो है आदल का काम करें। इसी तरह से अगर कोई जो है हाकिम है तो वह अपनी रियाया के साथ आदल का मामला करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ना, सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 893, सही बुखारी 893, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, कि हर कोई ज़िम्मेदार है उसको उसकी रियाया के बारे में, उसके महतहतों के बारे में उससे पूछा जाएगा। फर अमीरुल्लज़ी अलन्नासी राइन व हुवा मसूलुन अन रईयतिही, जो अमीर होगा वो उसके मातहत जो लोग हैं वो उनका ज़िम्मेदार है, लिहाजा उसको उनकी ज़िम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। वर्रजुलु राइन अला बैति अला अहली बैतिही व हुवा मसूलुन अन व हुवा मसूलुन अनहुम, और आदमी जो है वो अपने घर का, अपने घर वालों का ज़िम्मेदार है, लिहाजा उससे उसके घर वालों के बारे में पूछा जाएगा, उसकी बीवी के बारे में, उसके बच्चों के ताल्लुक से उससे पूछा जाएगा। हाँ, वलमरअतु राइयतुन फी बैति बालिहा व वलदिही व वही मसूलुन अन राइयती व हुवा मसूलुन अनहुम, अल्लाह के नबी से फरमाया कि औरत जो है शौहर के घर की और उसके बच्चों की ज़िम्मेदार होती है। अब उनके ताल्लुक से, उस औरत से शौहर के घर के बारे में, उसके बच्चों के बारे में उससे पूछा जाएगा, उससे सवाल किया जाएगा। लिहाजा जो भी, जिसके भी मातहत में जो लोग हैं उनके साथ आदल करना ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर एक कंपनी के अगर आप ज़िम्मेदार हो कहीं के, आप मैनेजर हो, तो आपके लिए ज़रूरी है कि आपके नीचे जो काम करने वाले लोग हैं ना, उनके साथ आप इंसाफ करें। आमतौर से हमारे यहाँ होता ये है ना कि जो मैनेजर होते हैं, जो ज़िम्मेदारान होते हैं, उनका रवैया या उनका मामला ये होता है ना कि जो उनका करीबी होता है वो उसको ज़्यादा रियायतें देते हैं, वो उसको ज़्यादा छूट देते हैं, जो उनका करीबी नहीं होता है तो उसको वो रखड़ाते हैं। मिसाल के तौर पर करीबी है, छुट्टी चाहिए ले लो,
करीबी है ये चाहिए ले लो, करीबी है ये चाहिए ले लो, जबकि दूसरा वो उसके लिए परेशान रहता है, उसके लिए तड़प रहा होता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जब एक मैनेजर है, जब एक ज़िम्मेदार है, तो उसको अपने तमाम लोगों के साथ उसका रवैया एक जैसा होना चाहिए, हाँ तमाम के साथ जो है उसका मामला एक जैसा होना चाहिए, ये आदल है, ये इंसाफ है। ऐसा नहीं, पगार की बात मैं नहीं कर रहा, यानी आप कहेंगे भाई एक आदमी जो हाई पोस्ट पे है उसकी सैलरी और एक जो चपरासी है उसकी सैलरी दोनों की बराबर आप बोल रहे हो, ऐसा करो, ऐसा मैं नहीं कह रहा, इसमें तो कभी इंसाफ हो ही नहीं सकता। अगर आप इसमें मैंने कहा ना आपको कि ये आदल नहीं होगा, फिर अगर सबको बराबर ही आप कहोगे तो ये आदल नहीं होगा, बल्कि आदल ये है कि जिसका जो हक है, जिसका जो जिम्मेदारी है या जिसका जो मकाम है उसको उस हिसाब से दिया जाए। तो अगर मैनेजर है तो उसकी सैलरी उस हिसाब से होगी, अगर कोई चपरासी है तो उसकी सैलरी उस हिसाब से होगी। लिहाजा जो मामलात होते हैं, जो रवैया होता है, वो सबके साथ बराबर होना चाहिए, आदल सबके साथ उस मामले में होना चाहिए। लिहाजा हमें हमारी जिम्मेदारी यह है कि हम उन लोगों के साथ बराबर आदल करें, सही से आदल करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके ताल्लुक से हमें से हमसे पूछेगा। और अल्लाह ताला ने कहा वइदा कुलतुम फादिलु वलव कान ज़ा क़ुरबा, कि जब बात करो तो इंसाफ की बात करो, गरचे वो तुम्हारा करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो। और आप देखें कि सबसे ज़्यादा मुश्किल किसके साथ होता है इंसाफ करना, सबसे ज़्यादा मुश्किल काम किसके साथ इंसाफ करना है पता है आपको? दुश्मन के साथ। इंसान दुश्मनी के मामले में बहुत कमज़ोर है, हाँ दुश्मन से जब वो दुश्मनी करने पर उभर आता है, उतरता है, और जब वो उससे बदला लेने पर उतरता है, तो फिर वो कुछ नहीं देखता, वो ना इंसाफ देखता है ना आदल देखता है, बस कुछ नहीं देखता, बस बदला लेना है। लिहाजा दुश्मन के साथ आदल करना ये सबसे मुश्किल काम है। और अल्लाह ताला ने हुक्म दिया सूरतुल माईदा आयत नंबर 8 में, सूरतुल माईदा आयत नंबर 8 में अल्लाह ताला ने फरमाया يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ ईमान वालो तुम अल्लाह की खातिर जो है हक पर कायम रहने वाले बन जाओ, हाँ तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के खातिर हक पर कायम हो जाओ और इंसाफ के साथ गवाही देने वाले हो जाओ। और आगे फरमाया वला यजरिमन्नकुम शनआनु क़ौमिन अला अल्ला तअदिलु, कि किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इस बात पर ना उभारे कि तुम उसके साथ इंसाफ ना करो। कहीं ऐसा ना हो कि किसी के साथ तुम्हारी दुश्मनी है तो वो दुश्मनी तुम्हें इंसाफ न करने पर उभारे, ऐसा हरगिज़ ना करना। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब तुम ऐसा ना हो कि किसी कौम की दुश्मनी तुम्हारा तुम्हें इंसाफ न करने पर, यानी इंसाफ करने पर, इंसाफ न करने पर उभारे। आगे फरमाया इअदिलु, इंसाफ करो दुश्मनों के साथ भी, हुआ अक़रबु लित्तक़्वा, और ये तकवे के ज़्यादा करीब है, ये तकवे के ज़्यादा करीब है। वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा तअमलून, अल्लाह से डरो, अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है जो तुम कुछ कर रहे हो। यानी शरीयत ने मुझे और आपको इस बात की तालीम दी है, हमें ये सिखाया है शरीयत ने कि जब तुम जो है दुश्मन भी अगर तुम्हारा सामने हो तो उसके साथ इंसाफ करो, ना इंसाफी हरगिज़ ना करना। आप देखें सहाबा इकराम की ज़िंदगी कैसे वो लोग दुश्मनों के साथ इंसाफ करते थे। मैं आपको एक वाक़ा सुनाऊं, बहुत शानदार वाक़ा, सुनन अबी दाऊद की का वाक़ा है, सुनन अबी दाऊद की रिवायत है, हदीस नंबर 3410 अल्लामा अल्बानी ने सही करार दिया है, 3410 हदीस नंबर। रावी हदीस हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा है, फरमाते हैं कि खैबर में जो यहूदी आबाद थे, आपको पता होगा खैबर में यहूदी आबाद थे, उन यहूदियों के साथ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुआहदा था। क्या मुआहदा था? कि यहूदियों तुम्हारे बाग में तुम खेती करोगे, तुम्हारे बाग में ज़िराअत तुम करोगे, पैदावार तुम लगाओगे, हाँ और उसकी देखभाल तुम करोगे, जब उसमें फसल आधी हो जाए, फसल आ जाएगी ना, तो आधी फसल तुम्हारी होगी आधी फसल हमारी होगी। ये मुआहदा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खैबर के यहूदियों के साथ हुआ कि जो भी फसल आएगी उसमें आधा तुम्हारा आधा मुसलमानों का होगा। अब मामला ये तय हो गया, ये मुआहदा तय हो गया। अब जब फसल देखने की बारी आई तो अरब में खर्रास हुआ करते थे, खर्रास कहते हैं अरबी में अंदाज़ा लगाने वाले को, यानी पहले के ज़माने में कैसा होता था कि नाप तोल नहीं करते थे वो लोग, यानी दरख्त पर जो लगे हुए हैं ना फल, उसको देख करके अंदाज़ा लगाते थे कि कितना फल निकल सकता है, और बहुत एग्जैक्ट अंदाज़ा वो लोग लगाते थे, यानी उसमें माहिर वो लोग रहते थे, उनको खर्रास कहा जाता था, अंदाज़ा लगाने वाले। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा ये मशहूर खर्रास थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के, और सहाबी रसूल थे हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा को खैबर भेजा कि तुम जाओ और वहाँ पर देखो बाग में कितना जो है फसल लगी है, कितना जो है फल लगा है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा खैबर गए यहूदियों के बाग में, आपने पूरे बाग में चक्कर लगाया, और पूरे बाग में चक्कर लगाने के बाद आपने एग्जैक्ट अंदाज़ा बता दिया कि इतना माल निकल सकता है, और आपने यहूदियों को मुखातब करते हुए फरमाया, यहूदियों से हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा ने कहा कि ए यहूद, मैं मुझे तुमसे
सबसे ज़्यादा नफ़रत है। क्या कह रहे हैं, देखिए हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा की ज़बान पर गौर कीजिए, आपके जुमलों पर गौर कीजिए। कहते हैं कि ऐ यहूद, मुझे तुमसे सबसे ज़्यादा नफ़रत है, तुम अल्लाह के दुश्मन हो, तुम वो कौम हो जिसने अंबिया इकराम को कत्ल किया, इसीलिए मैं तुमसे सबसे ज़्यादा जो है नफ़रत करता हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे साथ नाइंसाफ़ी नहीं करूँगा, लिहाजा हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा ने बराबर बताया कि इतनी फसल निकलेगी, आधी यहूदियों तुम्हारी इतनी होगी, आधी हमारी इतनी होगी। जब हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा का उन लोगों ने ये जुमला देखा और ये सारी बातें उन्होंने देखी, उन लोगों ने ख़ुद भी अंदाज़ा लगा करके देखा, तो उन लोगों ने हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया, हाज़ल हक़ व बिही तक़ूमु अस्समाउ वल अर्ज़ क़द रज़ीना अन नख़ुदहु बिल्लज़ी क़ुलता। हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा की बातों पर उन यहूदियों ने कहा कि अब्दुल्ला बिन रवाहा, ये आसमान व ज़मीन इसीलिए कायम है कि तुम्हारे जैसे लोग, इंसाफ पसंद लोग, आदिल लोग हमारे दरमियान में मौजूद है, इसी वजह से ये ज़मीन व आसमान कायम है, इसी आदल की वजह से ये ज़मीन व आसमान कायम है, और हम राज़ी है उस पर जो तुमने बात कही है, यानी जो तुम देने का कहे हो, जितना आधा तुम दोगे उस पर हम राज़ी है, यही हक़ है। लिहाजा ये है कि दुश्मन भी हो तब भी उनके साथ नाइंसाफ़ी ना की जाए, उनके साथ आदल किया जाए, इंसाफ़ किया जाए। आप देखें कैसे जो है सहाबा इकराम इंसाफ़ किया करते थे, ऐसे ही नहीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 1827, सही मुस्लिम 1827, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल मुक्सितीन इंदल्लाही अला मनाबिर मिन नूर अन यमीनिर रहमान, के कल क़यामत के दिन जो है इंसाफ करने वाले, आदल करने वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ नूर के मेंबरों पर होंगे, अल्लाह के यहाँ दाएं जानिब नूर के मेंबरों पर होंगे। हमारे यहाँ जो लोग मुमताज़ नंबरात से कामयाब होते हैं उनको स्टेज पर बुलाया जाता है ना अलग से, उनकी तकरीम करने के लिए, उनकी इज्जत करने के लिए, हाँ उनको इनामात देने के लिए उनको स्टेज पर बुलाया जाता है। ऐसे अल्लाह रब्बुल आलमीन कल क़यामत के दिन नूर का स्टेज लगाएगा, नूर का मेंबर अल्लाह रब्बुल आलमीन लगाएगा, और वहाँ पर आदल इंसाफ करने वालों को अल्लाह रब्बुल आलमीन खड़ा करेगा, वो लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन वहाँ पर उनकी तकरीम करेगा, उनकी इज्जत करेगा, उनकी तअज़ीम करेगा, उनके मकाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन वहाँ पर बुलंद करेगा। लिहाजा ये इसलिए क्योंकि आदल करना बहुत मुश्किल काम है, हाँ इंसाफ करना बहुत मुश्किल काम है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुन निसा आयत नंबर 58, सूरतुन निसा आयत नंबर 58 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इन्नल्लाहा यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाती इला अहलीहा व इज़ा हकमतुम बैनन नासि अन तहकुमू बिल अदल। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि तुम जो है, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें ताकीदी हुक्म इस बात का देता है, अल्लाह ताला तुम्हें ताकीद के साथ इस बात का हुक्म देता है कि तुम अमानत वालों को उनकी अमानतें पहुँचा दो, और आगे फरमाया व इज़ा हकमतुम बैनन नासि अन तहकुमू बिल अदल, कि जब तुम लोगों के दरमियान में फैसला करो तो इंसाफ के साथ करो, इंसाफ के साथ फैसला करो, हक के साथ फैसला करो, सही फैसला करो, किसी के साथ जुल्म ना करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया। इसी तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस देखिए, सही बुखारी की हदीस नंबर 6806, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का जिक्र किया, सबअतुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु फी ज़िल्लि यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु, कि जब कल क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए के अलावा कोई साया ना होगा, हाँ सूरज सर से जो है बिल्कुल करीब होगा, एक बालिश ऊपर होगा, और अल्लाह के अर्श के साए के अलावा कोई साया ना होगा, ऐसे में अल्लाह ताला सात किस्म के ऐसे लोग होंगे जिनको अपने अर्श के साए में जगह देगा। उसमें सबसे पहला शख्स कौन होगा, अल्लाह के नबी ने फरमाया अल इमामुल आदिल, ऐसा बादशाह जो आदिल था, जो इंसाफ पसंद था, जो आदिल करने वाला था, जो हक के साथ फैसला करने वाला था। लिहाजा इंसाफ पसंद बादशाह, आदिल बादशाह, ये अल्लाह के अर्श के साए में होगा। और इसी तरह से मजीद छह लोगों का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया, मशहूर रिवायत है, आप लोग जानते होंगे, वक्त नहीं है कि मैं आपके सामने उसकी तफसील जिक्र करूँ। लिहाजा उन सात लोगों में एक शख्स वो होगा जो है आदिल करने वाला हो, इंसाफ करने वाला हो, इंसाफ का फैसला करने वाला हो, और सबसे इस रूए ज़मीन पर सबसे ज़्यादा आदिल शख्स कोई था तो वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा आदिल कौन हो सकता है, आप सुनिए हदीस, हदीस है सही बुखारी की, हदीस नंबर 3475। मामला ये है कि मखज़ूमिया कबीले की खातून ने चोरी कर दी, मखज़ूमिया कबीले की खातून ने चोरी कर ली। अब वो खातून जो मखज़ूमिया कबीले की थी, एक तो कबीला भी बहुत शरीफ था, खातून भी बड़ी शरीफ थी, हाँ कबीला भी बड़ा था यानी मुअज़्ज़ज़ कबीला था, खातून भी बड़ी मुअज़्ज़ज़ थी। अब कैसे उसको सज़ा दी जाए, हाँ कमज़ोर होता है तो इंसान के लिए सज़ा दे देना आसान हो जाता है, लेकिन जब वो कोई स्टेटस वाला शख्स होता है, कोई बड़े मर्तबे वाला शख्स होता है, कोई बड़े मकाम वाला शख्स जुर्म करता है तो उसको सज़ा देना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। दुनियावी अदालतों को देख लें आप,
क्या मामला है, समझ में आ जाएगी बात कि जो बड़े मकाम पर होता है उसको सज़ा दिलवाना बड़ा मुश्किल काम होता है। लिहाजा अब लोगों ने बात करना शुरू कर दिया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात कौन करेगा कि मखज़ूमिया कबीले की खातून को हम कैसे सज़ा दे सकते हैं। एक तो जो है अच्छे ख़ानदान की खातून है और दूसरा जो है शरीफ ख़ानदान की खातून है, खातून भी शरीफ है ख़ानदान भी शरीफ है, लिहाजा कौन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करेगा। लोगों ने कहा कि उसामा बिन जैद है, उसामा बिन जैद है यहिब्बु रसूलिल्लाह, जो है वो हिब्बु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा चाहते हैं और वो थे भी, इसीलिए उनको हिब्बु रसूल कहा जाता था, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे चाहते। हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहते थे हज़रत उसामा बिन जैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हज़रत उसामा बिन जैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब बात करने के लिए गए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि उस खातून को सज़ा ना दी जाए, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, प्यारे नबी ने कहा, अतशफ़ऊ हद्दम मिन हुदूदिल्लाह, उसामा बिन जैद क्या कर रहे हो, अल्लाह की हदूद में तुम सिफारिश कर रहे हो, अल्लाह की हद कायम करने के जो है करने के बारे में तुम सिफारिश कर रहे हो। उस वक्त प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तारीखी जुमला कहा था, लो अन्ना फातिमा बिन्त मुहम्मद सरकत लक़तअतु यदहा, कि अगर फातिमा बिनते मोहब्बत भी, अगर ये तो मखज़ूमिया कबीले की खातून है, अगर फातिमा बिनते मोहब्बत मोहम्मद मेरी लखते जिगर भी अगर आज चोरी करती तो मैं उसके भी हाथ काट देता। ये इंसाफ है, ये अदल है। आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमसे पहली वाली उम्मतें इसीलिए हलाक हुई कि वो जब उनमें अमीर गलती करता तो वो चोरी करता तो उसको छोड़ देते, और गरीब जब गरीब चोरी करता तो उसके हाथ काट देते, लिहाजा इस वजह से पहली उम्मतें हलाक हुई। अल्लाह के नबी ने फरमाया ये तो मखज़ूमिया कबीले की खातून है, अगर फातिमा बिनते मोहम्मद भी होती और उन्होंने चोरी किया होता तो मैं उनके भी हाथ काट देता। ये इंसाफ है, ये अदल है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ ज़बानी अदल नहीं किया बल्कि अपने अखलाक अपने किरदार अपने गुफ्तार से भी अदल का नमूना पेश किया, इंसाफ का नमूना पेश किया। लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है यानी इंसाफ के पैकर थे। अरे मुसलमान तो छोड़िए, अगर कोई गैर मुस्लिम भी, मुसलमान तो है ही है, अगर कोई गैर मुस्लिम बादशाह अगर आदिल पसंद हो तो शरीयत ने उसको कद्र की निगाह से देखा है। आपको पता है जब मक्का में अल्लाह के नबी सहाबा इकराम पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे थे, हर किस्म की तकलीफें सहाबा इकराम को दी जा रही थी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को हुक्म दिया कि वो हिजरत कर जाए हबशा की तरफ, हबशा की तरफ। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मलिकुन ला युज़लम अला अहद, कि वहाँ पर एक ऐसा बादशाह है जो किसी पर भी जुल्म नहीं करता, किसी पर भी जुल्म नहीं करता। और मशहूर रिवायत वो आपको पता है कि जब मुसलमान हिजरत करके हबशा की तरफ गए, जैसे कि अल्लाह के नबी ने कहा था कि वहाँ का बादशाह आदिल है, उस बादशाह ने आदिल का सबूत देते हुए जो है हबशा का जो बादशाह था नजाशी, उसने आदिल का सबूत देते हुए जब यहाँ से मक्का के कुरैश उसके पास गए और उन लोगों ने जो है मक्का के जो मुसलमान थे जो हिजरत करके गए थे उनको जब मांगा तो बादशाह ने दोनों की बातों को बुला करके सुना। जब हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस बादशाह के सामने नजाशी के सामने तकरीर की, उसको बताया कि ये लोग कैसे जो है जालिम लोग हैं, तो नजाशी ने उन लोगों को भगा दिया और मुसलमानों को उनके हवाले नहीं किया, लिहाजा यहाँ पर उसने अदल का सबूत दिया। तो शरीयत ने ऐसे लोगों को भी अदल की निगाह जो है अच्छी निगाह से देखा है। हाँ, जो है अल्लाह रब्बुल आला शरीयत ने खुद ऐसे लोगों को जो है बड़ी कद्र की निगाह से देखा है जो जो है इंसाफ पसंद हो। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आप देखें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को सूरह साद आयत नंबर 26 सूरत उस्साद में अल्लाह ताला ने जिक्र किया आयत नंबर 26 में कि जब अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद को बादशाह अता की तो अल्लाह ताला ने फरमाया या दाऊद इन्ना जअलना का खलीफतन फिल अर्दी फहकुम बैनन नास बिल हक, कि ए दाऊद हम तुम्हें ज़मीन की खिलाफत अता कर रहे हैं, हम तुम्हें ज़मीन की बादशाह अता कर रहे हैं, लिहाजा तुम लोगों के दरमियान में हक के साथ फैसला करना, उनके दरमियान में इंसाफ करना, आदल करना, हक के साथ मामला करना। अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को इस बात का हुक्म दिया। और हमारे यहाँ लोग जो है ना इंसाफी करते हैं, अदल से कोसों दूर है। हाँ, इसीलिए सलफ कहा करते थे कि अल मुल्कु यबकी माल कुफ्र वला यबकी माल ज़ुल्म, कि एक हुकूमत अगर काफिर हुकूमत होना तो वो कायम हो रह सकती है अगर वो आदल पर है, लेकिन अगर जो है एक मोमिन हुकूमत है, मुसलमान हुकूमत है, मोमिन की हुकूमत है, लेकिन अगर उसमें जुल्म हो तो वो कायम नहीं रह सकती। यानी काफिर हुकूमत कायम रह सकती है आदल के साथ, मोमिन हुकूमत यानी मोमिन की हुकूमत जुल्म के साथ कायम नहीं रह सकती। इसीलिए शेखुल इस्लाम इमाम तैमिया रहमतुल्लाह फरमाया करते थे, मजमूउल फतावा में आपने जिक्र किया है कि वो कहते थे कि जो है अल्लाह यंसुरु
अल्लाह यंसुरु अद्दौलतुल आदिला व इन कानत काफिरा, कि अल्लाह ताला एक ऐसी बादशाहत की, एक ऐसी हुकूमत की अल्लाह ताला मदद करता है जो आदिल पसंद है, यानी आदिल हुकूमत की अल्लाह ताला मदद करता है। व इन कानत काफिरा, अगरचे वो काफिर ही की क्यों ना हो, अगर हुकूमत आदिल है, आदिल पसंद है, अगर वो काफिर की भी है तो अल्लाह ताला उसको, उसकी जो है मदद करता है। वला यंसुरु दौलत अल मुमिना व इन वला यंसुरु दौलत अल ज़ालिमा व इन कानत मुमिना। अल्लाह इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ताला ऐसी बादशाहत, ऐसी हुकूमत की मदद नहीं करता तो जो जालिम हुकूमत हो, अल्लाह ताला जालिम हुकूमत की कभी भी मदद नहीं करता। व इन कानत मुमिना, अगर वो हुकूमत मोमिन की ही क्यों ना हो, अगर मोमिन है हुकूमत करने वाला लेकिन जालिम है तो ऐसी सूरत में अल्लाह ताला उसकी हुकूमत को बाकी नहीं रखता, लेकिन अगर काफिर है और इंसाफ पसंद है, आदिल है, तो अल्लाह ताला उसकी हुकूमत की मदद फरमाता है। तो आप देखें, एक जालिम हुकूमत अगर मोमिन की हो तो अल्लाह ताला उसको बाकी नहीं रखता, तो आप सोचें उस हुकूमत का क्या अंजाम होगा कि जो जालिम भी है और काफिर भी है। यहाँ अल्लाह ताला जालिम मोमिन की हुकूमत को नहीं बाकी रखेगा, उसको तबाह व बर्बाद कर देगा। तो ये जो काफिर भी है और जालिम भी है तो अल्लाह ताला ऐसी हुकूमत को कैसे बाकी रख सकता है। पता है ना आपको, इलेक्शंस चल रहे हैं हमारे इलाकों में, हाँ हमारे मुल्क में इलेक्शंस का दौर चल रहा है, और आप सब जानते हैं, आप सब जो है अपने हक़ को बिल्कुल अदा कीजिए और बिल्कुल आप अपना हक अदा कीजिए, वोट जो आपको करना है वो आप कीजिए। साथ ही साथ आप याद रखें, ये बात अपने जहन में रखें कि अल्लाह ताला मोमिन जालिम हुकूमत को बाकी नहीं रखता, तो अल्लाह ताला काफिर जालिम हुकूमत को क्या बाकी रखेगा। लिहाजा आप ये बात समझें और अपना जो हक है, अपना जो काम है, हाँ हमारे यहाँ इलेक्शंस चल रहे हैं ना, वोटिंग्स हो रही है, लिहाजा आप जो अपना हक है वो बिल्कुल अदा करें। और ये बात हमेशा याद रखें कि अल्लाह ताला एक मोमिन जालिम हुकूमत को बाकी नहीं रखता है, तो अल्लाह ताला एक काफिर जालिम हुकूमत को कैसे बाकी रखेगा। और इसकी बेशुमार मिसालें हमने माजी में अपने मुल्क में देखी है। लिहाजा अजीज़ भाइयों, याद रखो मेरी माओ बहनों, कि ये हुकूमत भी ना अल्लाह ताला एक पीरियड तक देता है, एक वक्त तक देता है। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला हुकूमत दे करके छोड़ देता है। अल्लाह ताला ने फरमाया तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन्नास, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह आले इमरान आयत नंबर 140 में फरमाया तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन्नास, ये दिन हम लोगों के दरमियान में उलट फेर करते रहते हैं, अदल बदल होते रहते हैं दिन अल्लाह लोगों के दरमियान में। कभी किसी को अल्लाह ताला हुकूमत कर दे देते हैं, अल्लाह ताला फरमाया सूरह अनआम में कि ثم جعلناكم خلائف في الارض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुमको खिलाफत अता करता है, तुमको बादशाहत अता करता है, तुम में से बास को बास पर फजीलत देता है, वो ये आजमाने के लिए कि तुम क्या करते हो। पहले उनकी हुकूमत थी, अब तुम्हारी हुकूमत है, देखते हैं तुम अपनी हुकूमत में क्या करते हो। फिर अल्लाह किसी और को मौका देता है कि तुम देखते हैं क्या करते हैं। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन इस तरह से इसको जो है चेंज करता रहता है। और आप याद रखो, अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी को भी हमेशा बाकी नहीं रखता। सूरह हूद में आप देखो, सूरह हूद आयत नंबर 56-57 में अल्लाह ताला ने जिक्र किया कि जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को उनकी हुकूमत, उनके उनके दौर के उमरा और खुलफा ने जब उनको तकलीफ़ दी, परेशान किया, हाँ उनके उनके जो है लोगों ने, उनकी कौम ने जब उनको तकलीफ़ दी, परेशान किया, उनसे कहा कि तुम निकल जाओ, तुम हमारे मुल्क के नहीं हो, हाँ हमसे भी कहा जाता ना भाई तुम यहाँ से के नहीं हो निकल जाओ, हाँ उनसे भी कहा गया कि तुम यहाँ के नहीं हो निकल जाओ, कहीं और चले जाओ, हम तुम्हें शहर से निकाल देंगे, हम तुम्हें यहाँ से बाहर कर देंगे, हम तुम्हें यहाँ से भगा देंगे, हाँ तरह तरह के जुल्म ढाए गए, तरह तरह की चीज़ें की गई। हज़रत हूद सलाम ने क्या कहा, अल्लाह ताला ने आयत नंबर 56-57 में जिक्र किया सूरह हूद की, हजरत हूद ने फरमाया इन्नी तवक्कलतु अलल्लाहि रब्बी व रब्बिकुम मा मिन दाब्बतिन इल्ला हुवा आखिदुम बिनासियतिहा इन रब्बी अला सिरातिन मुस्तकीम फइन तवल्लौ फक़द अबलगतुकुम मा अरसलतु बिही इलैकुम व यस्तखलिफु रब्बी क़ौमन गैरकुम व ला तदुरुनहु शैआ। हजरत हूद अलैहि सलाम ने फरमाया कि मैं अपने रब पर भरोसा करता हूं, हां ये सारी चीजें पहली आयत में जिक्र करने के बाद जो दूसरी आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कहा फइन्नी फइन तवल्लौ फ़कद अबलगतुकुम मा अरसलतु बिही इलैकुम, के अगर तुम रुगर्दानी इख्तियार करते हो, तुम पलटते हो अगर, तो मेरा काम तो तुम्हें सिर्फ पहुंचा देना है, तुम तक बता देना है, तुम्हें बता देना है, तुम तक पहुंचा देना है। और आगे फरमाया वयस्तखलिफु रब्बी क़ौमन गैरकुम, और अल्लाह रब्बुल आलमीन
जो है तुम्हारे मुकाबले में एक और दूसरे लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन भेजेगा, तुम्हारी जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन दूसरों को ज़िम्मेदारी अता करेगा, खिलाफत अल्लाह ताला दूसरे को अता करेगा और फिर तुम्हें उसका कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाओगे। लिहाजा हज़रत हुद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में हमें जो है वाज़ह तौर पर यह बात पता चलती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस तरह की चीज़ों को बाकी नहीं रखता है, इस तरह की हुकूमतों को बाकी नहीं रखता है। लिहाजा अज़ीज़ भाइयों, मेरी माओ बहनों, मुझे और आपको ये बात समझनी चाहिए कि इस्लाम ने निज़ाम आदल हमें दिया है, हाँ, कि हम हर एक के साथ आदल का मामला करें, हर एक के साथ इंसाफ का मामला करें। और साथ ही साथ चूँकि एक बात मैं बता करके चलूँ आगे कि चूँकि हमारे यहाँ जो है इलेक्शन का दौर चल रहा है, इलेक्शन का वक्त चल रहा है, हमें चाहिए कि हम एक अच्छी हुकूमत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआएँ करें। हमारे यहाँ लोग बहुत सारी चीज़ें करते हैं, फलां किया, हाँ, वोटिंग के टाइम पर बहुत सारी चीज़ें की। एक अहम चीज़ जो मेरी और आपकी ज़िम्मेदारी है, दुआ करना, यानी हुकूमत के लिए, अच्छी हुकूमत के लिए दुआ करना, ये हमारे दरमियान में नहीं होता है, या हम अच्छी हुकूमत के लिए दुआ नहीं करते हैं। हमें अल्लाह ताला से रो रो करके, गिड़गिड़ा करके दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें एक आदिल हुकूमत अता करें, इंसाफ पसंद हुकूमत अल्लाह ताला हमें अता करें। अल्लाह ताला ने वो जो फरमाया ना, अम्मा युजीबुल मुद्दर इज़ा दआहु यक्शिफुस्सू अव यजअलुकुम खुलफा अल अर्द, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि कौन है जो बेकस की पुकार को सुनता है, हाँ, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने अपनी तकलीफों और परेशानियों को बयान करता है, कौन है जो उसकी तकलीफों और परेशानियों को दूर करता है। अल्लाह ताला ने फरमाया अम्मा युजीबुल मुद्दर इज़ा दआहु यक्शिफुस्सू, कि जब मुस्तर अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारता है तो कौन है जो उसकी पुकार को सुनता है, वयक्शिफुस्सू और उसकी उस परेशानी को दूर करता है, और आगे फरमाया सिर्फ परेशानी को दूर नहीं करता, वयजअलुकुम खुलफा अल अर्द, और तुम्हें जमीन की खिलाफत अता करता है, ज़मीन की बादशाहत अता करता है। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में ये बात बताई कि अल्लाह ताला दुआओं के ज़रिए से हुकूमतों को तब्दील कर देता है, हुकूमतों को चेंज कर देता है। लिहाजा दुआ करना हमारी ज़िम्मेदारी है, आप भी दुआ करें, मैं भी दुआ करूं कि अल्लाह ताला हमारे लिए खैर का मामला करें और हमें एक आदिल और इंसाफ पसंद हुकूमत अल्लाह रब्बुल आलमीन अता करें। लिहाजा अज़ीज़ भाइयों, मेरी माओ बहनों, मैं और आप ये बात समझें कि इस्लाम का जो निज़ाम अदल है और निज़ाम इंसाफ जो है इस्लाम का, ये बड़ा अजीम है, ये बड़ा, यानी ये समझिए इस्लाम की ये खसूसियत है, दूसरी जगह पर आपको ये मामला नहीं मिलेगा। लिहाजा ये चंद बातें थी आदल व इंसाफ के ताल्लुक से जो मैंने आपके सामने रखी, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बातें समझ में आई होगी और हमारी ज़िंदगी में हमेशा आदल पर कायम रहेंगे, चाहे अपने ज़ात के ताल्लुक से हो, चाहे अपने वालिदैन के ताल्लुक से हो, चाहे अपने रिश्तेदारों के ताल्लुक से हो, जिस किसी के भी ताल्लुक से हो, हम हमेशा आदल पर कायम रहेंगे। और इज़ा क़ुल्तुम फ़अदलू के तहत जब हम बात करेंगे तो इंसाफ की बात करेंगे, आदल की बात करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला मुझे और आपको आदल करने वाला बनाएं, आदल को पसंद करने वाला बनाएं, अल्लाह रब्बुल आलमीन जुल्म और ज्यादती से मुझे और आपको दूर रखें, आमीन। अजीज भाइयों और बहनों, मुझे दीजिए इजाजत, इंशाल्लाह फिर अगले हफ्ते मुलाकात होगी कुछ और मौजूआत के साथ। हमारे तकरीबन आधे से ज़्यादा हमारे एपिसोड्स हो चुके हैं और कई एक मौजूआत पर हमने बात कर ली, इंशाल्लाह कुछ और बचे हुए हैं वो इंशाल्लाह हम लोग आगे के दुरुस्त में देखेंगे। आप इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें और आप जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारी इन कोशिशों और काविशों को कबूल फरमाएं, आमीन। मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।